हेलो गाइस, मेरा नाम है अब्दुल बासिद और आप देख रहे हैं स्मार्टिक स्किल्स यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अगर Realme मोबाइल यूज़ करते हैं और आपके पास Realme मोबाइल में साउंड का इशू आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज की वीडियो में आप लोग को यही बताऊंगा। सबसे पहले हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं। आपने क्या करना है कि आपका जो स्पीकर है ना उसको साफ़ करना है। नरम कोई भी ब्रश आपके घर में पड़ा होगा तो उसे जो स्पीकर की जाली है, जो ग्रिल है, उसे कचरा या डस्ट जो होगा उसे साफ़ कर लेना है। ठीक है, उसके लिए आपने ये चेक कर लेना कि फ़ोन का जो स्पीकर है वो कवर तो नहीं है, ब्लॉक तो नहीं है। ठीक है, आपका जो मोबाइल कवर है वो स्पीकर के ऊपर तो नहीं आया हुआ है, और अगर आया हुआ है तो वो आपने उसको सही कर लेना है। ठीक है, उसके अलावा आपने ये चेक कर लेना है कि आपके मोबाइल के अंदर DND डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग तो ऑन नहीं है। ठीक है, यहाँ पर आप आगे चेक कर लें। अगर यहाँ पर आपको शो नहीं हो रही तो दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। आपने जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप लिखें DND। ठीक है, तो आपके पास डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग आ जाएगी। ये चेक कर लें कि ऑन तो नहीं है। अगर ऑन है तो आपने इसको बंद कर देना है। ये ऑन होती है फिर भी जो है वो स्पीकर काम नहीं करता। ठीक है, या जो आवाज़ है वो अक्सर चीज़ों की फिर नहीं आती। ये सेटिंग आपने बंद कर लेनी है। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट सेटिंग है वो ये है कि आपने चेक कर लेना कि आपका मोबाइल जो है वो उसके अंदर ब्लूटूथ तो ऑन नहीं है। जैसे मेरे मोबाइल के अंदर ब्लूटूथ ऑन है, आपने इसको बंद कर लेना है। ठीक है, क्या होता है कि आपके मोबाइल के साथ जो है वो कोई डिवाइस कनेक्ट हो जाती है, ईयरफोन्स वगैरह, तो जो आवाज़ है वो फिर उधर जा रही होती है, ज़ाहिर आपको सुनाई नहीं देती, जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो आपने जो ब्लूटूथ है इसको बंद कर लेना है। उसके अलावा एक नॉर्मल सा काम करना है, अपने मोबाइल को एक मरतबा रीस्टार्ट करें, उसके बाद चेक करें, तो फिर भी ये प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। उसके अलावा एक और काम करें, वो ये है कि सेटिंग में जाएँ। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करें और सिस्टम एंड अपडेट के अंदर जाएँ और सॉफ्टवेयर अपडेट चेक करें कोई अपडेट तो नहीं है। अगर अपडेट आई है तो आपने अपने मोबाइल को अपडेट कर लेना है। ठीक है, जब आप मोबाइल को अपडेट नहीं करते फिर भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। उसके अलावा एक और काम भी कर सकते हैं कि आप रीसेट फ़ोन में जाके अपने मोबाइल को एक मरतबा फैक्ट्री रीसेट कर लें। ठीक है, क्लियर ऑल डाटा परमानेंटली पर क्लिक करके फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, या फिर जो है वो सेटिंग्स को से रीसेट कर लें। इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अच्छा, एक बेसिक सी चीज़ है वो ये है कि आपने क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशंस के अंदर आना है। यहाँ पर आपने चेक करना है कि आपके जो आवाज़ है यहाँ पर बंद तो नहीं की हुई। ठीक है, आपने ये फुल कर देनी है। मीडिया की जितनी भी चीज़ों की आवाज़ें हैं ये आपने फुल कर देनी है। ठीक है, कॉल वॉल्यूम, रिंग वॉल्यूम, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये सब वॉल्यूम फुल करना है। अगर आपके वॉल्यूम डाउन होंगे तो ज़ाहिर है फिर आवाज़ कैसे आएगी। ये चीज़ भी चेक कर लें, ये बेसिक सी चीज़ है। ठीक है, और उसके अलावा एक और काम आपने करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो फीचर है तकरीबन सभी Realme मोबाइल के अंदर अवेलेबल है, हुसैन जो नए मॉडल्स हैं उसके अंदर तो अवेलेबल है। आपने क्या करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपने सर्च बॉक्स के अंदर लिखना है स्पीकर क्लीनर। ठीक है, तो आपने इस पर क्लिक करना है, स्पीकर क्लीनर पर क्लिक करना है और यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करके ना अपने मोबाइल को जो है वो नीचे की तरफ करना है। ठीक है, मतलब सीधा रखना है। तो इससे होगा क्या कि आपके मोबाइल के अंदर अगर कोई डस्ट या थोड़ा बहुत पानी गया होगा तो वो जो है वो निकल जाएगा, और उसके अलावा जो है आपके मोबाइल का स्पीकर जो है वो पहले से बेहतर काम करेगा। आवाज़ अगर स्लो थी तो वो ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, तो ये इसके लिए आपको किसी ऐप वगैरह को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आपने वॉल्यूम फुल करना है। ठीक है, अब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो इस वजह से मैंने वॉल्यूम बंद किया हुआ है। आपने वॉल्यूम फुल करना है। ये अपना ही मोबाइल के अंदर फीचर अवेलेबल है, जिसे आप अपने मोबाइल का जो स्पीकर है उसे क्लीन कर सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो ये फीचर भी आप यूज़ कर लें, इससे भी जो है आपका स्पीकर जो है वो बेहतर हो जाएगा, साउंड वाली जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अच्छा, ये सब कुछ करने के बाद भी अगर आपके मोबाइल के अंदर प्रॉब्लम आ रही है साउंड की, तो सॉफ्टवेयर का इशू नहीं है, बेसिकली आपके मोबाइल के अंदर जो है वो हार्डवेयर का इशू है। ठीक है, आपके मोबाइल का जो स्पीकर है वो ख़राब है या कोई हार्डवेयर का इशू है, तो आप सर्विस सेंटर में जाएँ या मोबाइल शॉप में जाके अपने मोबाइल को ठीक करवाएँ। उम्मीद है आपको बात की समझ लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को आपने लाइक ज़रूर करना है।